दोस्तों, ये तो जाहिर सी बात है कि छींक किसी को भी कभी भी और कहीं भी आ सकती है, चाहे फिर वो छोटा बच्चा हो या फिर बड़ा बूढ़ा हो। ये तो कभी भी कहीं पर भी किसी को आ जाने वाली चीज है। आपने भी कभी अपने आसपास लोगों को छींकते हुए देखा जरूर होगा। अक्सर लोग इस बारे में सोचते हैं कि आखिर ऐसा क्या है कि जब भी कोई व्यक्ति छींकता है तो उसकी आंखें बंद हो जाती हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे क्यों बंद हो जाती हैं छींकते समय आंखें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे और वीडियो देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें। आपने देखा होगा कि जब भी धूल मिट्टी के कण नाक में फंस जाती हैं तो उस कण को बाहर निकालने के लिए छींक आ जाती है। अगर कोई बड़ा धूल का कण फंस जाता है तो मस्तिष्क फेफड़ों में ज्यादा हवा भरने का संदेश भेजता है और इस दौरान पलकें झपकती हैं। पलकें झपकने के लिए ट्राइजेमिनल नस जिम्मेदार होती है। ये नस चेहरे, आँख, मुंह, नाक और जबड़े को नियंत्रित करती है। छींक आने पर मस्तिष्क हर तरह का अवरोधक हटाने का निर्देश देता है जो इस नर्व को भी मिलता है और इसी वजह से आंखें बंद हो जाती हैं और नाक तथा आंखें क्रेनियल नर्व से जुड़ी होती हैं। छींक आते ही फेफड़े तेजी से हवा बाहर निकालते हैं। जब छींक आती है तो उस वक्त दिमाग पलकों के नर्व्स को खींचने का सिग्नल देता है और आंखें बंद हो जाती हैं। ट्राइजेमिनल नर्व तंत्रिका तंत्र का वह हिस्सा होती है जो चेहरे, आंख, नाक, मुंह और जबड़े को नियंत्रित करती है। छींकने के दौरान अवरोध हटाने का दिमागी संदेश यह तंत्रिका आंखों तक भी पहुंचा देती है और इसकी प्रतिक्रिया से ही हमारी पलकें झपक जाती हैं। छींकने से पहले शरीर खुद के लिए तैयार करता है कि छाती की सभी मसल टाइट हो जाती हैं। आपको जानकर हैरानी होगी, जब छींक आती है तो इसकी रफ्तार 100 मील प्रति घंटे की होती है। मनुष्य की उत्पत्ति के बाद छींकने के दौरान आंखें बंद होने की ये आदत धीरे धीरे विकसित हुई थी। जैसा कि हम सब जानते हैं कि जब हमें छींक आती है तो हमारी आंखें बंद हो जाती हैं। लेकिन न्यूयॉर्क में एक बार ऐसा भी हुआ था कि जब एक महिला ड्राइविंग कर रही थी और उसे अचानक से छींक आ गई। उसने जबरन आंखें खुली रखने की कोशिश की तो उसकी आंखें बाहर निकल आई। दोस्तों, इसका ये मतलब नहीं कि छींकते वक्त आंखें खुली हो तो वह बाहर आ जाती हैं। दरअसल उस महिला की आंखों की कोशिकाओं में कुछ प्रॉब्लम थी, इसलिए ऐसा हुआ था। वहीं यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के एक प्रोफेसर के अनुसार छींकने के दौरान फेफड़ों द्वारा लगाया गया दबाव इतना ज्यादा नहीं होता कि आंखें अपने खांचों से बाहर आ जाएं। अगर ऐसा होता तो बंद पलकें भी उन्हें बाहर आने से नहीं रोक सकती थी। दोस्तों, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं और आप हमारी वेबसाइट chotunai.com पर भी विजिट कर सकते हैं।